हेलो डियर नीट एस्पिरेंट्स एंड वेलकम बैक टू O2 डिजिटल एजुकेशन। तो आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम डिस्कस कर रहे हैं बेसिकली हार्ट साउंड। तो बेसिकली हार्ट साउंड प्रोड्यूस कब होता है? एट द टाइम ऑफ द क्लोजिंग ऑफ द एवी वोल्व। एंड एवी वोल्व व्हिच मींस हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जो वोल्व प्रेजेंट होंगे एट्रियल वेंट्रिकुलर सेप्टम पे। एट्रियल वेंट्रिकुलर सेप्टम में जो वोल्व प्रेजेंट है उनको हम क्या बोलते हैं? एवी वोल्व, सच एज बाइकस्पिड वोल्व एंड आल्सो ट्राइकस्पिड वोल्व। तो हमने पढ़ा था हार्ट में 4 चैम्बर होते हैं, या 2 साइड्स हैं, एट्रियल वेंट्रिकल एंड लेफ्ट एट्रियल वेंट्रिकल एंड द राइट एट्रियल वेंट्रिकल। तो जो लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल में ओपन होगा वो किस कौन से वोल्व के थ्रू ओपन होगा? बाइकस्पिड वोल्व के थ्रू ओपन होगा। और जो राइट एट्रिया राइट वेंट्रिकल में ओपन होगा वो किसके थ्रू ओपन होगा? ट्राइकस्पिड वोल्व के थ्रू ओपन होगा। तो इन दोनों वोल्व की क्लोजिंग के टाइम पर साउंड प्रोड्यूस होते हैं, और उन्हीं साउंड्स को हम क्या बोलेंगे? यहाँ पर हार्ट साउंड हम बोलेंगे। तो ये जरा यहाँ पर हमने क्या करा, यहाँ पर हार्ट बनाया। ये बनाते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम एंड इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। तो ये जो एवी वोल्व्स है, मतलब ये है एवी सेप्टम, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। इसी एवी सेप्टम पर जो लेफ्ट साइड होगा, लेफ्ट एट्रिया एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, कौन सा वोल्व है? बाइकस्पिड वोल्व। और राइट साइड में ट्राइकस्पिड वोल्व होगा। एंड अब याद रखना, ये कौन सा वोल्व है? बाइकस्पिड वोल्व, एंड दिस वन इज tricuspid valve. So at the time of the closing of the bicuspid valve, at the time of closing of bicuspid valve, the bicuspid valve के क्लोज होने के टाइम पर प्रोड्यूस फर्स्ट हार्ट साउंड, प्रोड्यूसेस फर्स्ट हार्ट साउंड। और इसी फर्स्ट हार्ट साउंड को हमने क्या बोल दिया? लब। क्या बोल दिया हमने इसको? LUPP। और याद रखना, इस लब साउंड की क्या होती है? लो पिच होती है, लो पिच है एंड लॉन्ग ड्यूरेशन है, एंड लॉन्ग ड्यूरेशन है। अब अगर हम बात करें एट द टाइम ऑफ द क्लोजिंग ऑफ द ट्राइकस्पिड वोल्व, एट द टाइम ऑफ क्लोजिंग ऑफ ट्राइकस्पिड वोल्व, तो प्रोड्यूसेस सेकंड हार्ट साउंड, प्रोड्यूसेस सेकंड हार्ट साउंड। और इसी सेकंड हार्ट साउंड को हमने क्या बोल दिया? डब। इसको हमने क्या बोल दिया? TUP। अब इस डब साउंड की जो पिच होगी वो हाई होगी, हाई पिच होगी, हाई पिच है एंड शॉर्ट ड्यूरेशन है, एंड शॉर्ट ड्यूरेशन है। मतलब अगर इसको हम स्केल पे लेके चलें तो पहला साउंड के देखो क्या सा है? लब साउंड है, ये हमने बना दिया। लो पिच है इसकी, पर लॉन्ग ड्यूरेशन हो गया। ये लो पिच है पर लॉन्ग ड्यूरेशन है। तो ये साउंड कौन सा हो गया? ये हो गया लब साउंड। कौन सा है ये? लब साउंड। लब साउंड कब प्रोड्यूस होगा? एट द टाइम ऑफ द क्लोजिंग ऑफ द बाइकस्पिड वोल्व व्हिच प्रेजेंट ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट, लेफ्ट एट्रियल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है। और दूसरा साउंड जो है डब। अब डब साउंड जो कब प्रोड्यूस होगा? एट द टाइम ऑफ द क्लोजिंग ऑफ द ट्राइकस्पिड वोल्व। पर ट्राइकस्पिड वोल्व के क्लोज होने के टाइम पर जो सेकंड साउंड प्रोड्यूस हुआ उसको हमने क्या बोला? डब बोल दिया। और डब वाले साउंड में ये प्रोड्यूस जो हुआ, ये कैसी, इसकी पिच कैसी थी? हाई पिच थी एंड शॉर्ट ड्यूरेशन, मतलब इससे ऊपर होगा इस टाइप से। तो हाई पिच है पर नैरो है ना, इससे ये थोड़ा वाइड है, ये क्या है? थोड़ा नैरो है। तो ये लॉन्ग ड्यूरेशन क्यों लिए हो गया? लॉन्ग ड्यूरेशन। पर ये शॉर्ट ड्यूरेशन होगा,
वैसे देखो पिच क्या है इसकी, हाई है, हाई क्या है इसकी, पिच है, पर इसकी क्या पिच लो होगी। बच्चों ये है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड प्रोड्यूसेस एट द टाइम ऑफ द क्लोजिंग ऑफ द एवी बोल, बाइकस्पिड बोल एंड ट्राइकस्पिड बोल। अब अगर मैं बात करूं, अगर इन्हीं बोल की क्लोजिंग में क्या आ जाए, इम्प्रॉपरनेस आ जाए, या प्रॉपरली ये बोल क्या नहीं हो पा रहे, क्लोज नहीं हो पा रहे, अब देखिए यहां पर, तो ड्यू टू improper closing of these AV valve, so leakage of blood and produces abnormal sound, and produces abnormal sound। और ये जो एबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस होगा ड्यूरिंग द इम्प्रॉपर क्लोजिंग ऑफ द एवी बोल, बाइकस्पिड बोल एंड द ट्राइकस्पिड बोल, तो उस साउंड को हमने, उस डिसऑर्डर को हमने क्या बोल दिया, हर्ट मुरमुर, हर्ट मुरमुर हमने इसको बोल दिया। ठीक है, तो ये हो गया हार्ट साउंड। नेक्स्ट टॉपिक जो है बच्चों वो है ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इसकी हम बात करने वाले हैं, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। तो नेक्स्ट टॉपिक है ईसीजी। अब ईसीजी है क्या, ईसीजी इज अ इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, दिस इज इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। और ईसीजी क्या है, एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। ईसीजी इज अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन रिप्रेजेंटेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी, ऑफ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी इन हार्ट ड्यूरिंग कार्डियक साइकिल, ड्यूरिंग कार्डियक साइकिल। अब जो इलेक्ट्रिकल चेंज आएगा, ये जो इलेक्ट्रिकल चेंज आ रहा है, इसी को हम क्या बोलेंगे, डीपोलराइज्ड फेज, डीपोलराइज्ड फेज। तो ईसीजी क्या है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है। And what is the electrocardiogram? It is a graphical representation of the electrical activity of heart during each cardiac cycle या one cardiac cycle, उसी को हमने क्या बोला, ईसीजी हमने बोल दिया, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। अब जो डिवाइस होगी, जो मशीन होगी, जो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम प्रोड्यूस करेगी, जो बनाएगी, उसको हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो मशीन की अगर हम बात करें, इलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ, क्या यहां पर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, किसने डिस्कवर किया इसको, डिस्कवर्ड बाय इंथोवन, इंथोवन। अब जो पेशेंट है, इस डिवाइस से जो कनेक्ट होगा विद द हेल्प ऑफ 3 इलेक्ट्रिकल नोड्स, पेशेंट connect to this machine by 3
इलेक्ट्रिकल, कितनी लीड्स हैं? 3 इलेक्ट्रिकल लीड्स हैं। उस लीड के थ्रू क्या होगा? पेशेंट कनेक्टेड होगा विद दिस मशीन। कौन सी मशीन की बात कर रहे हैं? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ मशीन की हम बात कर रहे हैं, जो प्रोड्यूस करेगा क्या? ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है ऑफ द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट व्हिच प्रोड्यूसेस एट द टाइम ऑफ द कार्डियक साइकिल। तो आ गया ये जरा। तो इस मशीन से जब हम पेशेंट को कनेक्ट करेंगे, किसके थ्रू कनेक्ट करेंगे? 3 इलेक्ट्रिकल लीड्स के हेल्प से, 3 इलेक्ट्रिकल लीड्स। सो टू ऑन ईच रिस्ट, बट दो जो होंगे लीड्स वो ईच रिस्ट पे होंगी, लेफ्ट एंड राइट रिस्ट पर, एंड अनदर वन अटैच टू लेफ्ट एंकल, लेफ्ट एंकल। तो ये याद रखिए। इज इट क्लियर? अब आइए जहां रिप्रेजेंटेशन पर। अब देखिए यहां पर जरा, ये है ईसीजी ग्राफ। तो दिस वन इज पी वेव, इसको हमने क्या बोला? पी वेव बोल, क्यू आर एस एन टी। ये कौन सा हो गया? क्यू आर एस टी। और ये है पी वेव। अब हम तीनों को मतलब हमें पता होना चाहिए, ऐसे नीट में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। इफ आई टॉक अबाउट द पी वेव, तो पी वेव के टाइम पर क्या होगा? पी वेव के टाइम पर क्या होता है? डीपोलराइजेशन ऑफ द बोथ एट्रिया। क्या हुआ यहां पर? डी पोलराइजेशन ऑफ बोथ एट्रिया। दोनों एट्रिया में डिपोलराइजेशन हुआ। कौन सी वेव के टाइम पर? पी वेव के टाइम पर। या हम बोल सकते हैं इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन इन एट्रिया। और इसी को हम यहां पर रिप्रेजेंट कर देंगे एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। क्या हुआ एट्रिया में? एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। पी वेव का पता चला, एट्रिया में कॉन्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। क्यूआरएस जो होगा ये वेंट्रिकल में क्या करेगा? डिपोलराइजेशन को रिप्रेजेंट करेगा, रिप्रेजेंट डिपोलराइजेशन इन बोथ वेंट्रिकल्स, बोथ वेंट्रिकल्स। देखो दोनों वेंट्रिकल में डिपोलराइजेशन हो रहा है, मतलब कॉन्ट्रैक्शन इन वेंट्रिकल, कॉन्ट्रैक्शन इन वेंट्रिकल्स। पी वेव के एस्पेक्ट में हम बात करें तो यहां पर क्या होगा? रिप्रेजेंट रीपोलराइजेशन इन वेंट्रिकल्स। समझ में आया नहीं आया? दोबारा समझा आप जरा। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें ईसीजी की, ईसीजी है क्या? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। एंड इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम की अगर हम बात करें तो ये क्या? एक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है, मतलब एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है ऑफ द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल। तो कार्डियक साइकिल के टाइम पर हार्ट में जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होगी उसी का हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को क्या बोल दिया? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बोल दिया। और इसको डिस्कवर सबसे पहले किसने किया? इंथोवन साइंटिस्ट ने किया। एक मशीन के थ्रू डिस्कवर इसको प्रोड्यूस किया ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को। उस मशीन को हमने क्या बोला? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोला। अब मशीन से हमें पेशेंट को कनेक्ट भी करना है तो किससे कनेक्ट करेंगे? 3 इलेक्ट्रिकल नोड से लीड से कनेक्ट करेंगे।
तो दो इलेक्ट्रिकल लीड्स लेफ्ट एंड राइट एंकल पे रिस्ट पर अटैच करी और एक जो है इलेक्ट्रिकल लीड लेफ्ट एंकल पर इसको हमने अटैच किया एंड देन हमें क्या मिला, वी गेट दी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट विच इज नोन एज इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, जिसमें कुछ वेव्स हमें मिली, पी वेव, और पी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर, डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, दैट मींस इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन इन द एट्रिया विच आल्सो मींस द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। तो पी वेव में याद रखना है तुम्हें, नीट का क्वेश्चन है ये, यहां से भी नीट में क्वेश्चन आता है। QRS वेव आल्सो रिप्रेजेंट डीपोलराइजेशन इन द बोथ एट्रिया, नॉट एट्रिया, बोथ वेंट्रिकल, यहां से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पी वेव में रिप्रेजेंट द डीपोलराइजेशन इन द वेंट्रिकल, यहां से भी क्वेश्चन पूछा है। बच्चों ये हो गया ECG, कोई डाउट है? अब एक पॉइंट और सुनो, अगर इसमें डेविएशन होता है, इफ एनी डेविएशन occurs in the waves of ECG leads into any abnormality, और यह हो सकता है कोई से डिजीज हो उस पर्सन, मतलब अगर ये ECG की वेव्स में एलिवेशन आ जाए, चेंज आ जाए, ये ज्यादा हो जाए, ये कम हो जाए, ये कम हो जाए, ज्यादा हो जाए, इसमें फिर चेंज हो गया, तो ये क्या बताता है ना, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि कोई ना कोई यहां पर एबनॉर्मलिटी है या फिर कोई वो डिजीज से सफर कर रहा है वो पेशेंट, वो पर्सन। ठीक है, अगर मैं बात करूं एनलार्जमेंट, हमने लिया एनलार्जमेंट ऑफ पी वेव, अगर पी वेव एनलार्ज हो जाएगी तो इसका मतलब क्या है, एट्रिया एनलार्ज हो गए, क्या हो गए, एट्रिया एनलार्ज हो गए, क्या हो गए यहां पर, एट्रिया एनलार्ज हो गए। अगर ये QRS वेव एलिवेट होगी, इसका मतलब क्या है, व्हेन QRS वेव एनलार्ज, तो मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन, इसको बोलते हैं हार्ट अटैक, क्या हुआ यहां पर, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन, इसी को हम क्या बोलते हैं, हार्ट अटैक बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको हम, हार्ट अटैक हम बोल रहे हैं। मतलब अगर ये QRS वेव एनलार्ज हो जाए, ये बड़ी हो जाए, इसका सिम्टम क्या होगा कि भाई हो सकता है वो पर्सन जो है सफर कर रहा हो किसी कार्डियक अरेस्ट से, या जिसको हम बोलते हैं मायोकार्डियल इंफार्क्शन या हार्ट अटैक। ठीक है, लेकिन अगर ये डिप्रेस हो जाए, ये सप्रेस हो जाए, दिस पॉइंट व्हेन QRS डिप्रेस्ड, तो रिसीव insufficient ऑक्सीजन, रिसीव इन sufficient ऑक्सीजन टू कार्डियक मसल, भाई कार्डियक मसल्स को इनसफिशिएंट ऑक्सीजन मिली। फोर्थ पॉइंट एक और, टी वेव अगर फ्लैट हो जाए, कैसी हो जाए, फ्लैट हो जाए, तो इसका मतलब भी यही है, रिसीव इनसफिशिएंट ऑक्सीजन टू कार्डियक मसल, टू कार्डियक मसल, रिसीव दी इनसफिशिएंट ऑक्सीजन टू दी कार्डियक मसल, टी वेव अगर फ्लैट हो गई तो। अगर पी वेव एनलार्ज हो जाती है तो एट्रिया भी एनलार्ज हुआ है। QRS वेव अगर एनलार्ज हो जाता है तो मायोकार्डियल इंफेक्शन का सिम्टम एक ही, या हार्ट अटैक का सिम्टम हो गया। व्हेन QRS वेव डिप्रेस्ड, अगर QRS वेव जो फ्लैट होने लगे, कम होने लगे इसकी पिच जो है, इसका मतलब क्या है, रिसीव द इनसफिशिएंट ऑक्सीजन टू द कार्डियक मसल, मतलब कार्डियक मसल्स में जो ऑक्सीजन है वो प्रॉपर नहीं आ पा रही। पी वेव अगर फ्लैट हो जाए, ये कम हो जाए, फ्लैट हो जाए एकदम, तो क्या होगा, इसका मतलब रिसीव इनसफिशिएंट ऑक्सीजन टू द कार्डियक मसल, सेम यही। तो अगेन
यहां पर हमें पता होना चाहिए इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के बारे में, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के बारे में। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम क्या है? ये एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है ऑफ द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट विच प्रोड्यूस ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल। एंड एक डिवाइस है जिसके थ्रू हम इस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करेंगे, वो है क्या? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। किसने डिस्कवर किया? सबसे पहले इंथोवन ने डिस्कवर किया। एंड आफ्टर दैट इस डिवाइस से पेशेंट को कनेक्ट जो किया वो 3 इलेक्ट्रिकल लीड के थ्रू किया, 3 इलेक्ट्रिकल लीड्स के थ्रू किया। अब 3 इलेक्ट्रिकल लीड्स में 2 लीड्स अटैच टू द लेफ्ट एंड द राइट रिस्ट एंड द वन अनदर जो लीड है वो अटैच होगी कहां पर? कनेक्ट करेंगे उसको लेफ्ट एंकल में। तब जाकर हमें क्या मिला? एक ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मिली, और इसी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को हमने क्या बोल दिया? ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। और यही ईसीजी क्या है? एक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है, उसकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को हमने क्या बोला? ईसीजी बोल दिया। जिसमें हमें वेरियस टाइप की वेव्स मिली, पी वेव्स मिली हमें। पी वेव्स ने क्या करा? डीपोलराइजेशन ऑफ एटम को रिप्रेजेंट करा। क्यूआरएस वेव ने क्या करा? डीपोलराइजेशन इन द वेंट्रिकल, मतलब एट्रियल सिस्टोल को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? पी वेव। और वेंट्रिकल सिस्टोल को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? क्यूआरएस वेव। एंड पी वेव का काम क्या है? रिप्रेजेंट द रिपोलराइजेशन ऑफ द वेंट्रिकल। लेकिन अगर इन्हीं वेव्स में पी क्यूआरएस टी वेव में अगर कोई भी डेविएशन होता है, कोई भी चेंजेस होता है, तो वो हमें क्या बताता है? वो हमें बताता है एबनॉर्मलिटी के बारे में एंड ऑल्सो अबाउट दी डिजीज के बारे में हमें बताएगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं पी वेव अगर एनलार्ज हुआ है तो उसका मतलब क्या है? कि एट्रिया जो है वो भी एनलार्ज हुआ, उनका साइज बढ़ गया एट्रिया का। तो पी वेव क्या हो जाएगी? वो इंक्रीज हो जाएगी। वो क्या हो जाएगी? मान लो यहां बनाते हैं, ये इंक्रीज हुआ है, तो यहां पर क्या है इसका मतलब? ये एनलार्जमेंट ऑफ द एट्रिया। अगर क्यूआरएस वेव इंक्रीज हुई है, ये इसकी पी से ऊपर जा रही है, ये ऊपर गई, इसका मतलब क्या है? उसे मायोकार्डियल इंफेक्शन से वो सफर कर रहा है पेशेंट, या उसे हार्ट अटैक की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर टी वेव फ्लैट हो जाए या ये फ्लैट हो, ये कम होने लगे, जो नॉर्मल है उससे भी कम होने लगे, भाई इससे भी कम होने लगा, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो कार्डियक मसल्स हैं उनमें ऑक्सीजन की जो क्वांटिटी है वो कम आ रही है ड्यू टू दी इनसफिशिएंट ऑक्सीजन इनटू दी कार्डियक मसल। इसी वजह से क्या हुआ? जो क्यूआरएस वेव है डिप्रेस हुई, एंड आल्सो अलोंग विद दी टी वेव बिकम दी फ्लैट, दैट मींस दी रिसीव दी इनसफिशिएंट ऑक्सीजन इनटू दी कार्डियक मसल्स। बच्चों ये आज हमने पढ़ा अबाउट ईसीजी। मिनट, इसे स्क्रीनशॉट लो इसका। क्या? एक मिनट, ठीक है बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे। हमने डिस्कस किया अबाउट द हार्ट साउंड एंड आल्सो ईसीजी, वेरी इंपॉर्टेंट है और नीट के एस्पेक्ट में ऐसे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में बने रहने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में हम अलोंग विद द नेक्स्ट लेक्चर टॉपिक विच इज डबल सर्कुलेशन। थैंक यू अगेन।